अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल आफ्टर सो लॉन्ग। तो आज जो है मैंने बहुत दिनों के बाद अपना आज ये जो है यूट्यूब पे वीडियो अपलोड कर रही हूँ। आज मौसम एक्चुअली बहुत ज़्यादा अच्छा था, तो मैंने सोचा कि चलें आज वीडियो बनाते हैं और अपलोड करते हैं। एक्चुअली आजकल मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी हूँ, इस वजह से बहुत टाइम हो गया मैंने वीडियो अपलोड नहीं की है। तो आज मैंने सोचा कि चलो वीडियोस अपलोड करना स्टार्ट करते हैं हम लोग। और अभी जो है बारिश हल्की हल्की स्टार्ट हो रही है। ये देखें जी, जामुन हमारे घर में लगे हुए हैं कितने ज़्यादा, और नीचे गिर गिर के इन्होंने जो है कबाड़ा किया हुआ है घर का। मौसम देखें यहाँ पे ज़रा आप लोग, मैं आपको दिखाती हूँ इस साइड से। ये देखें